अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आपने गेस कर लिया होगा आज मेरा वीडियो किसके बारे में है। रिसेंटली एक गैर जिम्मेदार वेट के बयान की वजह से एक अफवाह फैल रही है दैट कैट्स आर कॉजिंग मिसकैरेजेस इन वुमेन। ये बात बिल्कुल सच नहीं है। दे आर टॉकिंग अबाउट अ पैरासाइट कॉल्ड टॉक्सोप्लाज्मा गोंडाई। जो 90% ये केसेस हैं ये कैट से नहीं आते, ये अनहाइजीनिक लिविंग से आते हैं बिकॉज दिस पैरासाइट इज फाउंड इन रॉ मीट, in unwashed vegetables and even in garden soil. So I just want to appeal to the local rescues to please clear up this misunderstanding. And I also want to appeal to the local vets कि अपने पेशेंट्स को समझाए, लोगों को समझाए ताकि ये अफवाह और ज्यादा फैल ना सके। एंड लास्टली आई वांट टू अपील टू द न्यूज आउटलेट्स दैट हैव पब्लिश्ड दिस न्यूज, प्लीज रिट्रैक्ट इट, क्योंकि इस झूठ की वजह से बहुत जानों का नुकसान हो रहा है। जिन लोगों ने अपने पेट्स को फेंक दिया है वापस घर में अंदर ले आए। अगर आप अभी भी मेरी बात से सहमत नहीं है तो प्लीज कॉन्टैक्ट योर लोकल रेस्क्यूज एंड दे विल हेल्प यू गेट योर कैट्स अडॉप्टेड।